तोता इस सूखा में एक पेड़ पर रहता है। जंगल में बारिश होने वाली है। तोता मिट्टी के बहुत सारे बर्तनों को बनाता है और बर्तन बनकर तैयार हो जाते हैं। फिर तोता आसमान की ओर देखता है। तभी बहुत तेज बारिश होने लगती है और सारे बर्तन पानी से भर जाते हैं। फिर तोता पानी पीता है और बहुत सारे जानवर भी पानी पीकर अपनी प्यास बुझाते हैं। अब तोता सारे जंगल में पेड़ लगाता है और उन्हीं मटकों से पेड़ों पर पानी डालता है। सारा जंगल हरा भरा हो जाता है, लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।